लेफ्ट से यार आते हैं हर बार, जब भी मैं राइट में जाता हूँ यार। क्या हो गया? वेक्टर वाला है इस मैच में, शायद से वो लोग वापस आ सकते हैं जिनको लास्ट टाइम मारा था। ऐसे थोड़ा ना होगा अभी। होता है मेरे साथ हो चुका है। बनिए भी हैं बे आज तो। इंजीनियर बाबू। बनिया। बनिया। और 9 एक दोनों वेक्टर एचपी है पे। बे। हेडशॉट। ये वेक्टर वाला तो 12 बजा रहे हैं। निखिल सोनी है ना यार और। 1 HP हो। और अरे वो 1 HP है। भाई मेरे को किसने दी थी, मेरे को तो समझ ही नहीं आया। निखिल सोनी हेडशॉट फाइट हाउ। अरे देजी थी 1 एचपी, जल्दी देख जल्दी देख। यार तेरे को भी मार दिया यार उसने, वो पूरा पूरा स्प्रे दिया था उसको मैंने। अरे मेरा आर आर रुक गया था, रीलोड नहीं हो रही थी गन। अच्छा। अरे ये साला बैठा ही इधर है यार। क्या हो गया यार, कम ऑन मैन। देखा। इससे हमारा तुमने एम्पर में से। असिस्ट। कान 98। वो पीछे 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 पीछे, तू वेयर हाउस के अंदर से जा। अच्छा तू पीछे आगे तो रहना। हाँ हाँ। वो रहा पीछे। Shit। कोई नहीं। कौन कार्नेटेड किस तरह से चला रहा है बताना। 2 सेकंड रुकना। ठीक नहीं पड़ेगी।
वो रहा पीछे यार, एक्सट्रीम लेफ्ट में कॉर्नर में है। वो मार एक दिया एचपी था उसको। दिल। हाँ जो मार दिया ग्रेनेड उसको। चला रहा है उसने मार दिया। ए यार उसको ही मार रहा था यार। कहाँ पर है वो? मार दूंगा उसको, मैं मार दूंगा, टेंशन मत ले। नेड करा रुक। तू भी नेट कर सकता है हाँ। अरे एक एचपी मर जाएगा 1 सेकंड में भी। पीछे से मार दिया उसको। बहुत बढ़िया। अरे ये इधर है देख, एकदम एक्सट्रीम राइट में। एक एचपी मर जाएगा। अबे रिकवर हो गया होगा अभी अभी तक। कोने में बैठा हुआ है बे। मैं मार ही रहा था उसको यार। मैं मार दूंगा इन सबको, टेंशन मत ले तू। तो तू जाना है रास्ते में। ला, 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 ला। ओ पीछे से आगे वेक्टर वाला है यार, तुम कहाँ हो? मैं पीछे से 2 मिनट रुक जा। ये रहा बे वेक्टर वाला साल निकल। इस बार तो गजब ही मार रहा हूँ, मजा ही आ गया मेरे को इस बार। अरे अंदर घुस गया, मैं आराम कर रहा था। रुक जा। बहुत गंदा खेला रे, बहुत गंदा। मेरे से 5